वालेकुम भाई। और भाई क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत ठीक है? क्या नाम है आपका? क्या? गुलरेज अकबर। कहाँ से हैं? जेलम से। कितने जानवर लिए आपने? 17 जानवर। किससे लिए? साबर भाई से। कोई टेंशन नहीं आने में? कोई मसला नहीं है, बड़ा मजा है। अच्छा, गांव में कितना माल देखे आपने? नहीं समझ नहीं आई। लेकिन गांव में कितने जानवर देखे आपने? गाँव में काफी जानवर है लेकिन इंसान नहीं है, वो लेके जा रहे हैं। अच्छा, पहली दफा शौक कर रहे हैं माशाल्लाह। 17 पट्ठे लिए फीमेल सारी, और दोबारा वो कह रहे हैं आएंगे इंशाल्लाह, ब्रीडर लेंगे। दोबारा फिर आएंगे। अच्छा, पूरा एड्रेस आपका क्या है? जेलम जेलम पूरा एड्रेस? बिलाल टोन। बिलाल टाउन। और ये शादौर माशाल्लाह इन्होंने करा लिया, अभी शादौर पे माल लोड कर रहे हैं। बुलाओ सारा यार माल सारा बुलाओ। और ये माशाल्लाह भी गाड़ी के अंदर सारा माल लोड कर रहे हैं माशाल्लाह सारे। ये देखें भैया सारे वेसन पे घाजीवन चीवन घाजीवन। ठीक है, वान पे अलग नवे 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 निकल इधर बोलते देख। ठीक है भैया वेसन पे। ये माशाल्लाह अभी गाड़ी पे लोड कर रहे हैं सारा माल। वल्ला चलो बंदे ढेर है, वल्ला चलो वेसन पे। और ये माशाल्लाह लोड हो गई है यार। अपने जानवर गिनती कर लो आप। पकड़ गया मसाला, पकड़ गया ना, ये लोड थी गए सारे। वो पकड़िए रेगड़िए है कि फटा बंद कर। ये माशाल्लाह लोड है को दिया था। और ये माशाल्लाह सारी भी गाड़ी में लोड हो गई है। अपने जानवर भाई गिनती कर लें आप, सारा पूरी गिनती कर लें। फटे बंद कर यार, गाड़ी बंद कर दे। बता तू वाला भी गिनती कर गिनती करा दे। गिनती कर। और ये माशाल्लाह लोड हो गए सारे जानवर बिल्कुल हो गए।